भाई देखो, बहुत से किसान भाई क्या करते हैं, छोटे से मुनाफे के लिए, बहुत थोड़े से पैसे के लिए बकरी का बच्चा पैदा होता है तो पैदा होने के 1-2 हफ्ते में ही उसे बेच देते हैं, जबकि उन्हें ये चाहिए कि कम से कम 2 से ढाई महीने तो उसे उसकी माँ का दूध जरूर पिलाएं, क्योंकि जो बच्चा माँ का दूध पीकर बड़ा होता है, जो बकरी का बच्चा माँ का दूध पीता है 2 से ढाई महीने 3 महीने, वो अलग ही तैयार होता है। दूध पिलाने में किसान भाई का फायदा है ना कि नुकसान, क्योंकि जो छोटा बच्चा वो 2,000 3,000 5,000 में बेच देते हैं, वही अगर 2 से ढाई महीने अगर वो दूध पिला के 3 महीने दूध पिला के उसे बेचे तो उसकी कीमत 8 से 10,000 या 11,000 भी हो सकती है।